हेलो दोस्तों, आप सबको एक नई वीडियो में फिर से स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ डोसा बना के खाऊंगी। बहुत दिनों के बाद आज डोसा बनाऊंगी, खाने के लिए मन हुआ इसलिए। तो वीडियो को ज़रूर अंत तक देखना और अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट भी कर देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। मैंने यहाँ पर चावल ले लिया है और इसको धो लूँगी। तो मैं इसको अच्छे से धोऊंगी। तो मेरा धोना हो चुकी है और मैं इसको नरम होने तक पानी में रखूँगी। 2-3 घंटे रखना है इसको ताकि ये फूल जाए और पीसने में अच्छे से हो जाए। तो मैं इसको 2-3 घंटे रखूँगी। तो ये हमारी चावल नरम हो चुकी है और मैं ग्राइंडर पर पीसने वाली हूँ। थोड़ा ज़्यादा नहीं पीसना है। पानी देती हूँ, पानी देने से अच्छा होता है। कब देना है? तो ये हो चुकी है। क्या है आपको पता है? हो गया। तो मैं यहाँ पर नमक देने वाली हूँ और थोड़ी सी सरसों की तेल ऐड करना है। नहीं तो जल्दी के लिए बैठे जा रहे हैं। सरसों का तेल दे दिया है मैंने यहाँ पर। डोसा और मैं इसको पकने तक ढक के रखूँगी।
हम लोग डोसा खाने वाले हैं। डोसा के साथ ये मैंने गुड़ की चाय बनाई है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। टेस्टी बनी है ना, luar bata dong ya. देखो जादू dan terus जादू ayo luar udah ini dulu. चाय पियो। Bà ra không đi rồi. Itu masih lama dong. Eh babu uruan bro. Apa? Mulai ayo malah surat di. Coba duduk nih ya. Kakian malah tuh. Dorong. Tunggu mas sayang. Baba ya. Bye bye दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी।